बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर ऑडियंस और मेरे मोअज़्ज़ज़ असातिज़ा करम। ब्रेकिंग न्यूज़ आई है, बावजह हैवी रेन यानी बारिश और यौम आशूरा की वजह से मौसम गर्मा की जो तातीलात हैं उनमें 14 अगस्त तक बढ़ाने का फैसला किया गया है। नोटिफिकेशन भी जारी किया गया है, अर्जेंट बेस पर ये नोटिफिकेशन आया है। ये इसकी पूरी तफसील जो है आपको आगे वीडियो में मिलेगी। वीडियो को देखेंगे तब आपको कन्फर्म होगा कि ये जो तातीलात बढ़ाई गई हैं कहाँ बढ़ाई गई हैं, किस जगह बढ़ाई गई हैं, पूरे पाकिस्तान में हैं या किसी सूबे में हैं, किसी शहर में हैं। तो ये पूरी तफसील आपको आगे वीडियो में मिलेगी। डियर नाजरीन, वीडियो को आखिर तक देखना है। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, रेड बटन आपके बिल्कुल सामने, उसके साथ ही बेल आइकन का बटन है, जब प्रेस करते हैं तो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन जल्दी और आसानी से आपको मिल जाता है। बिला ताखीर डियर नाजरीन, वीडियो की तफसील की तरफ चलते हैं। डियर नाजरीन और मोअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम, ये देखें आपके सामने नोटिफिकेशन है। मोस्ट इमीडिएट बाई फैक्ट्स, गवर्नमेंट ऑफ द पाकिस्तान, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, ML&C डिपार्टमेंट, रावलपिंडी। 29 जुलाई 2022 को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें समर वेकेशन 2022 की उन्वान के साथ इसका है। रेफरेंस एकेडमिक कैलेंडर 2022 इज फॉरवर्डेड बाई HQML&C letter. The undersigned has been directed to convey that due to heavy rain spell all our country and Yawm Ashura during first week of August 2022, the summer vacation for students are extended up to 14th August 2022. Academic calendar and scheme of studies for year 2022-23 be adjusted completed accordingly. Above is forwarded for your information and necessary action please. तो इसमें कहा गया है कि हैवी रेन का जो स्पेल है हमारे मुल्क में मौजूद है। बरसात, मानसून की बरसात का जो सीज़न है वो जारी है। यौम आशूरा भी जो है वो 9 अगस्त को होगा, 8-9 अगस्त को, यानी कि उसके इसलिए इसकी वजह से पहला हफ्ता जो है ऑफ अगस्त में ये यौम आशूरा है और हैवी रेन का स्पेल की वार्निंग है। तो लिहाजा समर वेकेशन जो है 14 अगस्त तक, मौसम गर्मा की जो तातीलात हैं 14 अगस्त 2022 तक बढ़ाई जाती हैं। एकेडमिक जो कैलेंडर है स्कीम है तलबा को 2022 को उसकी मुकम्मल करने में एडजस्ट करने का कहा गया है। रब नवाज साहब, असिस्टेंट डायरेक्टर जनरल P&MA। ये थी हमारी आज की नई अपडेट अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, रेड बटन आपके बिल्कुल सामने है, उसके साथ ही बेल आइकन का बटन है, जब प्रेस करते हैं तो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन जल्दी और आसानी से मिल सकता है। डियर नाजरीन, बता दूं कि ये सिर्फ और सिर्फ रावलपिंडी के डिफेंस हेड क्वार्टर के लिए है, ना कि पूरे पंजाब के लिए। इसकी मैं पूरी तफसील बता दी है। सिर्फ और सिर्फ रावलपिंडी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के जो स्कूल्स कॉलेज वगैरह जो भी हैं उसमें ये तातीलात होंगी 14 अगस्त तक। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, शाद रहें, आबाद रहें, दुआओं में याद रखिएगा। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।